जय जगन्नाथ कविता ओडिया किचन को आपण मानक स्वागत। आज आम बनइबा रेस्टोरेंट स्टाइल चिली चिकेन। यह देखा जमी सुंदर खाइबा बहुत टेस्टी। तो चलते देरी नक स्टार्ट करवा आज आम चिली चिकेन। मैं 500 ग्राम चिकेन नहीं गोटे फाड़ लेंबू चिपुड़ी देली आ स्वाद अनुसार लुण, गोटे चामच हलदी गुंड, गोटे चामच लंका गुंड, हाफ चामच जीरा पाउडर, हाफ चामच धनिया पाउडर, हाफ चामच गरम मसला आ गोटे चामच अदा रसुण पेस्ट, गोटे चामच सोया सॉस आ किसी बेकिंग सोडा को ए पकाई भल भाव में मिसाई देबा। यह भल भाव में मिसला गोटे चामच रिफाइन ऑयल देवा आ गोटे चामच मैदा गोटे चामच कॉर्नफ्लोर दे यहाँ भल भाव में मिसाई देवा। यहाँ 30 मिनट स्टोर कर रखिदेगा। देखो स्टोर कर रखी सारापर आपको काढ़ी गैस ऑन कर कड़े बसई से तेल पकेबा। तेल गरम है चिकेन पीस को गोटे गोटे कर पकाइबा एवं यहाँ को भल भाव में छाणी नेबा। चिकेन को एमती ही भल भाव में भाजी नेबा। तापर यहाँ को गोटे प्लेट को काढ़ी नेबा। देखो तो यहपर भाव में मुझे सब चिकेन को भल भाव में छाणी नेली। तापर कड़े जी ऑयल दरकार से रखी बाकी एक्स्ट्रा ऑयल को काढ़ी नहीं से किसी पान मधुरी आ गोटे तेजपत्र को पकई टी भाजी नेबा। तापर छोट छोट काटी रखि कंचा लंका और रसुण को से पकाई अल्प भाजवा। अल्प समय भाजिला काटी रखि पियाज और कैप्सिकम को आम एका संगे पकईबा और यहाँ को अल्प भाजवा। तापर ए गोटे चामच अदा रसुण पेस्ट पकईबा आ किसी कस्तूरी मेथी पकई यहाँ को भल भाव में मिसाई देबा। तापर ए गोटे चामच सोया सॉस पकईबा। तापर 2 चम्मच टमाटो सॉस पकईबा, 2 चम्मच चिली सॉस पकईबा। तापर यहाँ मिसाई किसी समय भाजी लेबा। आम जेहेतु चिली कर पियाज और शिमला लंका को पूरा भाजबानी एमती अल्प कंचा रखा। तापर देदेबा स्वाद अनुसार लुण, हाफ चामच हलदी गुंड, हाफ चामच लंका गुंड आ किसी फूड कलर पकई यहाँ को मिसाई देबा। तापर पकईबा हाफ चामच जीरा पाउडर, हाफ चामच धनिया पाउडर, गोटे चामच गरम मसला पकई यहाँ को मिसाई देबा। तापर गोटे बाउल में गोटे चामच कॉर्नफ्लोर को पानी में मिसाई रखी ताको पकाइबा। यहाँ को मिसाई देबा एवं 2 मिनट लो फ्लेम में फुटिबा छाड़ीदेबा। फुटिला परे छाणी रखिथिबा चिकेन को एथिरे पकाई भल भाव में मिसाई देबा। भल भाव में मिसाइला 2-3 मिनट पर्यंत फुटिबा छाड़ीदेबा। देखो बर्तमान प्रस्तुत हो गला आम रेस्टोरेंट स्टाइल चिली चिकेन। यह कितने सुंदर देखा जाउछि। तो आपण मानक केमती लगिला ये चिली चिकेन रेसिपी कमेंट बॉक्स में निश्चय जणाइबे। भल लगी लाइक एंड शेयर करेंगे और कविता ओडिया किचन को सब्सक्राइब करेंगे। पुणी भेटिबा आम एक नुआ रेसिपी सहित। जय जगन्नाथ।